हेलो दोस्तों, मैं गुरु इलेक्ट्रॉनिक्स से दोस्तों आज फिर आपके लिए एक नई वीडियो लेके आया हूँ। दोस्तों जो मेरे चैनल पर नए हैं प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि मेरी अगली नेक्स्ट आने वाली वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुँचे। तो चलिए दोस्तों वीडियो को चालू करते हैं। आज हमारे पास एक VPL का CRT TV आया हुआ है दोस्तों, जिसमें कस्टमर का कहना है कि आवाज़ आ रही है पर पिक्चर नहीं आ रही है। चलिए दोस्तों इसको एक बार चला के देख लेते हैं। देखिए दोस्तों, टीवी का प्लग लगा दिया है। इसके अंदर दोस्तों इंडिकेटर तो जल रहा है दोस्तों, ये देखिए, ये देखिए, अगर टीवी ऑन नहीं हो रहा है। और दोस्तों इसमें VPL के टीवी में देखिए दोस्तों, इसको हमने खोल लिया है और इसमें VPL के टीवी में चाइना वाली प्लेट लगी हुई है दोस्तों। चलिए इसकी सप्लाई वगैरह चेक कर लेते हैं। तो देखिए दोस्तों, हमने इसकी वायर लगा दी है और प्लेट भी पलट ली है। चलिए इसकी सप्लाई वगैरह चेक कर लेते हैं दोस्तों। और मीटर को हमने DC 600 वोल्ट पे लगा दिया दोस्तों। ये देखिए मीटर होगा हमारा इधर, ये रहा, ठीक है। देखिए हमारे DC 300 वोल्ट तो बन रहे हैं कैपेसिटर पे। चलिए आगे चेक कर लेते हैं। इसको अर्थिंग में जोड़ देते हैं, ब्लैक वाली वायर को। और सबसे पहले दोस्तों 110 की सप्लाई चेक कर लेते हैं। देखिए दोस्तों 116 वोल्ट बन रहे हैं दोस्तों, DC वोल्ट 116 वोल्ट 110 पे, ये देखिए। और चलिए इससे आगे भी चेक कर लेते हैं। एक रेजिस्टेंस लगी हुई है जो EST पे जाती है, 2.2 K की है। इस पे देखिए आपकी 80 वोल्ट के करीब बन रही है, 78 70 मतलब 70 वोल्ट के समथिंग रुक जाती है दोस्तों इस पर। ये देखिए, तो इस पे तो यहाँ इसके एक हिस्से पे तो आपके 116 वोल्ट बन रहे हैं और ये रेजिस्टेंस आउटपुट नहीं निकाल रही है, ताकि ये EST पे 110 वोल्ट जाने चाहिए इस EST पे पिन पे। ये रेजिस्टेंस 2.2 के की रेजिस्टेंस ही ख़राब है। चलिए इसको चेंज करके देखते हैं। तो देखिए दोस्तों, इस रेजिस्टेंस को निकाल लेते हैं और इसकी जगह दूसरी रेजिस्टेंस लगा के सेम वैल्यू की फिर देखेंगे। देखिए दोस्तों, हमने ये रेजिस्टेंस निकाल ली है। देखिए ये देखिए, अब इसकी जगह हम दूसरी रेजिस्टेंस लगाएंगे दोस्तों। देखिए दोस्तों, ये निकाली थी हमने और अब हम ये रेजिस्टेंस लगाएंगे। सेम रेजिस्टेंस है। देखिए दोस्तों, ये रेजिस्टेंस लगा दी हमने, ये रही। चलिए इस पर टाके मार के देखते हैं।
पर सोल्डरिंग कर दी है दोस्तों। अब चलिए इसकी सप्लाई दोबारा एक बार फिर चेक कर लेते हैं हमारा टीवी ऑन होता है या नहीं, तो उसके बाद देखेंगे। देखिए दोस्तों, इधर 116 वोल्ट है और इधर भी देखिए 116 वोल्ट हो गए हैं दोस्तों। ये देखिए, इसके इनपुट हिस्से पे भी 116 वोल्ट आ रहे हैं दोस्तों, और इसके रेजिस्टेंस के आउटपुट हिस्से पे भी 116 वोल्ट है। देखिए हमारी पावर सप्लाई ठीक हो गई है दोस्तों, 110 की सप्लाई ओके हो गई है। चलिए इसे